दोस्तों माल तो फाइनल हो गया हमारा और यहाँ से राजस्थान का ही हुआ है, लेकिन अभी हमको एड्रेस नहीं मिला, कहाँ हुआ राजस्थान नहीं मालूम। क्या पोजीशन आज लोड हो जाता तो बहुत बढ़िया रहेगा। दोस्तों अभी हम गोडाउन पे पहुंच चुके हैं। तो इधर हमारा गोडाउन है, तो यहाँ पे बहुत सारे गोडाउन है, 4-5 है। तो हमारे वाला इधर है, साइड में कोने में एकदम जाना पड़ेगा, एकदम लास्ट। दोस्तों आज मेरे लिए बहुत अच्छा रहा कि गाड़ी तो खाली हो गया, आज ही गाड़ी लगा दी आज पॉइंट पे। देखते हैं अभी क्या कर रहा है लोग, आधा लोड के छोड़ेगा, पूरा कंप्लीट के छोड़ता है। लोडिंग कर रहे हैं, मैंने सब कह रहे लोडिंग स्टार्ट हो गया है। कितना 1-2 घंटा? 1 घंटा। दोस्तों अभी हमारा गाड़ी लोड हो चुका है। अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं, गेट को बंद कर रहे हैं, बंद करके निकलते हैं।